हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम। इस आवाज़ को सुने, बल्कि इन आवाज़ों को सुने। ये कोई साउंड इफ़ेक्ट नहीं लगाया, बल्कि ये फ्रॉग्स की आवाज़ है। और इतना शोर है कि अगर दो लोगों ने आपस में बात करनी हो तो शायद उनको थोड़ा ऊंचा बोलना पड़े। बारिश की वजह से जो है वो मेंढक ही मेंढक हैं हर तरफ ना, तो ये हालात हो गए हैं।